We'll be starting with our discussion of indirect tax laws, GST, chapter 11 to 24. Exam was scheduled on 13th of September 2020. Now, first of all, we'll be discussing the multiple choice questions. Dekhiye, pehla jo multiple choice question hai. State whether the following statements are true or false with respect to the provisions relating to advance rulings. First question is ki ye aap statement ट्रू है या फॉल्स है बताएं एडवांस रूलिंग्स के रिलेशन में. पहला है स्टेटमेंट, क्वेश्चंस ऑन विच एडवांस रूलिंग कैन बी सॉट अंडर द एक्ट इंक्लूड्स द रेट ऑफ टैक्स एप्लीकेबल टू अ पर्टिकुलर सप्लाई एंड प्लेस ऑफ सप्लाई. अब देखिए जो प्लेस ऑफ सप्लाई के मैटर्स हैं, रेट ऑफ टैक्स के तो सेक्शन 97 के अंदर दे रखे हैं कि उस रिलेशन में आप एडवांस रूलिंग्स ले सकते हैं, पर प्लेस ऑफ सप्लाई के रिलेशन में डिस्प्यूटेड है. हालांकि केरला हाईकोर्ट ने बोला है रूलिंग में कि प्लेस ऑफ सप्लाई के मैटर्स भी ले सकते हैं, बट इट्स नॉट अ डिस्प्यूटेड इशू. तो ये 97 के अंदर लिस्ट आउट नहीं किया हुआ है, हालांकि यू कैन मेंशन कि द रूलिंग्स विच हैव बीन एक्सप्रेस्ड बाय द केरला हाईकोर्ट इन दिस रिगार्ड. तो पहला इशू ये कंटेंशियस हो गया. दूसरा देखिए, रेक्टिफिकेशन ऑफ एडवांस रूलिंग इज नॉट पॉसिबल वंस द अथॉरिटी फॉर एडवांस रूलिंग पासेस द ऑर्डर. ये फॉल्स है because we can make an application for rectification also. Then the authority for advance ruling shall pronounce its ruling within 90 days from the receipt of application. Yes, advance ruling ko apni ruling kitne din mein pronounce karni hai, within a period of 90 days from the receipt of the application. Then the authority for advance ruling may accept application even if the question raised in the application is already pending or decided in any proceedings under provisions of the CGST Act qua the applicant. So they cannot decide. They are saying here, they can decide, they may accept the application. Bola, application is not to be accepted if the question raised in the application is already pending in the applicant's case before any authority or the matter has already been decided. So this is also false. Next is authority for advance ruling may declare such advance ruling void ab initio if it finds out that such ruling is obtained by suppression of the material facts or misrepresentation of the facts. So here, agar aapne advance ruling le liye fraud se ya suppression of material facts se ya misrepresentation, to ye ruling void ho jayegi. To ye true hai. To first wala to apan false mante hain. False, फिर फॉल्स, फिर ट्रू, फिर फॉल्स और ट्रू. तो फॉल्स, फॉल्स, ट्रू, फॉल्स एंड ट्रू इज द आंसर है. नेक्स्ट देखिए, मेजर्स लेक्स कॉरपोरेशन इज रजिस्टर्ड मैन्युफैक्चरर ऑफ फ्रूट जूसेस. इट परचेजेस प्लास्टिक बोटल्स. ये रजिस्टर्ड मैन्युफैक्चरर है फ्रूट जूसेस का. इट परचेजेस प्लास्टिक बोटल्स एंड कार्डबोर्ड एंड सेंड द सेम फॉर अफिक्सिंग स्टिकर्स on plastic bottles and manufacturing boxes from cardboard to a registered job worker, Messrs. Hammer Industries. Now these materials are sent directly from the place of business of the supplier to the premises of the job worker. Now Messrs. Lex Corporation booked input tax credit on purchase of such items. The following transactions are take place in this regard. So, pehla to dekhiye, pehla jo maal diya hai 50,000 का. अब यहाँ वैन, जब हम बात करते हैं जॉब वर्क के रिलेशन में, वैन द इनपुट्स आर रिसीव्ड बाय जॉब वर्क जॉब वर्कर को जब इनपुट मिलते हैं डायरेक्टली फ्रॉम सप्लायर, तो वो टाइम लिमिट रिटर्न की कहां से काउंट होगी? टाइम लिमिट ऑफ 1 ईयर और रिटर्न काउंट होती है कब से? व्हेन द इनपुट्स आर रिसीव्ड बाय जॉब वर्कर. अदरवाइज अगर मैन्युफैक्चरर भेज रहा है, रजिस्टर्ड मैन्युफैक्चरर, तो जब से उसने भेजे उससे 1 साल के अंदर वापस आ जाना चाहिए. अब ये कह रहे हैं कि डिटरमाइन द टोटल अमाउंट टू बी एडेड टू द आउटपुट टैक्स लायबिलिटी इन केस ऑफ वायलेशन ऑफ 143 एंड नो एक्सटेंशन हैज बीन ऑब्टेन्ड फ्रॉम द कमिश्नर. इग्नोर डिफरेंट
पॉइंट्स ऑफ टाइम व्हेन द अमाउंट इज टू बी एडेड टू द आउटपुट टैक्स लायबिलिटी। नाउ पहला देखिए, 6,000 रुपए का आईटीसी लिया है, डेट ऑफ परचेज 10/7 की है, डेट ऑफ रिसिप्ट अपने लिए इंपॉर्टेंट रहेगी, यहां 15/7/2019 को ये आ गया है जॉब वर्कर के पास, हैमर इंडस्ट्रीज के पास, और वापस कब आया है, हैमर इंडस्ट्रीज से 12/7/2020 को आया है, तो ये विद इन टाइम लिमिट आ गया है, इसमें कोई अमाउंट ऐड नहीं होगा। दूसरा वाला देखिए, 27/9/2019 को निकला था पर वापस आया है 13/10/2020 को, तो ये अमाउंट ऐड हो जाएगा, 1 साल के अंदर वापस नहीं आ पाया, इनपुट मस्ट बी रिसीव्ड बैक विद इन 1 ईयर। ये 25/12/2019 को निकला था, ये 16/8/2021 को आया है, कब तक आना चाहिए था, 25/12/2020 तक, ये भी अमाउंट ऐड हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, 25/1/20 को ये मिला है और ये आया है 21 होगा ये एक्चुअली में 23/1/2021, ये भी टाइम लिमिट के अंदर आ गया। लास्ट वाला देखिए, 26 फरवरी को ये मिला और 28/21 को आया है, तो ये लास्ट वाला भी 1 साल के अंदर वापस नहीं आ पाया, तो कितना अमाउंट ऐड हो जाएगा आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में, 24,000 रुपये, 96,000 रुपीज एंड 42,000 रुपीज, द सेम विल बी एडेड, दैट इज 1,62,000 रुपीज अलॉन्ग विद इंटरेस्टेड रेट ऑफ 18% पर एनम, अलॉन्ग विद इंटरेस्टेड रेट ऑफ 18% पर एनम, तो ये आंसर आ जाएगा 1,62,000 रुपीज अलॉन्ग विद इंटरेस्टेड रेट ऑफ 18% पर एनम। अब नेक्स्ट देखिए, मेजर सनलाइन एसोसिएट्स अ मैनेजमेंट कंसल्टेंसी फर्म लोकेटेड इन दिल्ली एंड हैज सर्टेन फॉरेन क्लाइंट्स टू हूम फर्म प्रोवाइड बिजनेस सपोर्ट सर्विस, के कुछ विदेशी क्लाइंट्स हैं जिनको ये बिजनेस सपोर्ट सर्विस प्रोवाइड कर रही है। इन रिगार्ड टू वन ऑफ द फॉरेन क्लाइंट्स, सर्टेन सर्विसेज वर प्रोवाइडेड इन द मंथ ऑफ जनवरी 18 एंड इनवॉइस वॉज ड्यूली रेज्ड, द फर्म अंडरटेक्स एक्सपोर्ट ऑफ सर्विसेज अगेंस्ट LUT विदाउट पेमेंट ऑफ इंटीग्रेटेड टैक्स, इन्होंने एक्सपोर्ट कर दिया, हाउएवर इट्स लाइकली दैट पेमेंट ऑफ सच इनवॉइस वुड नॉट बी रिसीव्ड टिल मार्च 19, यानी इनवॉइस जब हम रेज कर रहे हैं उससे 1 साल के अंदर पैसा नहीं आ पा रहा है इन कन्वर्टेबल फॉरेन एक्सचेंज, तो जो तभी इंटीग्रेटेड टैक्स का अपन ने एग्जेम्पशन लिया था वो आपको क्या करना पड़ता है, पे करना पड़ता है विद इन 15 डेज आफ्टर द एक्सपायरी ऑफ 1 ईयर फ्रॉम द डेट ऑफ इनवॉइस, तब इसको ये पैसा नहीं मिल रहा है, तो इस मेजर सनलाइट एसोसिएट रिक्वायर्ड टू पे इंटीग्रेटेड टैक्स ऑन सच ट्रांजेक्शन इज पेमेंट इज नॉट रिसीव्ड इन मार्च 19, बोलो यस, इन केस इंटीग्रेटेड टैक्स इज पेबल वेदर इट कैन इज एंटाइटल टू क्लेम द रिफंड ऑन दिस अकाउंट, तो वेन एवर द पेमेंट हैज बीन रिसीव्ड विद इन द एक्सटेंडेड टाइम वो उसका रिफंड ले सकते हैं। तो कहने का मतलब ये, इसका आंसर क्या हो जाएगा, द इंटीग्रेटेड टैक्स इज पेबल बाय मेजर्स by the sunlight, so it is sunlight, measures sunlight associates and refund of payment of such tax will be allowed, C is the correct answer। आप लोगों ने क्वेश्चन तो सारे पढ़े हुए हैं ऑलरेडी जो हम डिस्कशन कर रहे हैं, आप लोग अपना आंसर तो लिख के भेज ही चुके हैं, इसके लिए क्वेश्चन पे वो ध्यान से एक बार वापस देख लीजिएगा, जो आपकी गलतियां उनको इंप्रूव कर लीजिएगा। और राधा स्वामी owns certain गुड्स कॉस्टिंग 30 lakhs इन अ कन्वेयंस हायर्ड फ्रॉम मनीकरण ट्रांसपोर्टर्स, राधा स्वामी ने ट्रांसपोर्ट किए हैं गुड्स कॉस्टिंग 30 lakh, मार्केट वैल्यू गुड्स की 40 lakh है एंड टैक्स चार्जेबल देयर ऑन 4,80,000 है, गुड्स सप्लाइड बाय राधा स्वामी एंड द कन्वेयंस ओन्ड बाय मनीकरण ट्रांसपोर्टर्स यूज फॉर कैरिज ऑफ गुड्स आर कंस्केटेड सिंस राधा स्वामी सप्लाइड द सेट गुड्स इन कॉन्ट्रावेंशन ऑफ द प्रोविजन ऑफ द CGST एक्ट विद एन इंटेंट टू इवेट पेमेंट ऑफ टैक्स, यानी जो राधा स्वामी का माल है और कन्वेयंस है उसको इन्होंने कंस्केट कर लिया, इंटेंशन ये था राधा स्वामी का कि भाई वो माल को बिना मतलब चोरी करके वो माल को टैक्स इवेजन का इंटेंशन था। नाउ प्रॉपर ऑफिसर इंटेंट्स टू गिव ऑप्शन टू राधा स्वामी एंड मनीकरण ट्रांसपोर्ट टू पे फाइन इन लियो ऑफ कंस्केशन अंडर 130, तो 130 के अंदर ये फाइन इन लियो ऑफ कंस्केशन देना चाह रहा है, डिटरमाइन द अमाउंट ऑफ फाइन इन लियो ऑफ कंस्केशन इन रिस्पेक्ट ऑफ द गुड्स, अगर ये राधा स्वामी के रिलेशन में हम बात करते हैं
कितना ये फाइन लगेगा, मार्केट वैल्यू ऑफ द गुड्स लेस द टैक्स पेएबल दे रहा हूं, जब राधा स्वामी की बात करते हैं तो राधा स्वामी के रिलेशन में ये हो जाएगा मार्केट वैल्यू 40 लाख है, टैक्स लेवेबल दे रहा हूं 4,80,000 है, तो 35 लाख और 20,000 रुपए का ये फाइन उसको देना होगा। अगर मनीकरण ट्रांसपोर्टर की हम बात करेंगे तो उस केस के अंदर क्या है, इक्वल टू द टैक्स विच इज व्हाट लेवेबल ऑन दैट, दैट फाइन विल बी रिक्वायर्ड टू बी पेड बाय दैट पर्सन। अब नेक्स्ट देखिए, मिस्टर मोतीलाल अ ट्रेडर, मिस्टर मोतीलाल इज अ ट्रेडर रजिस्टर्ड इन दिल्ली, रिसीव्स एन ऑर्डर फ्रॉम छोटीलाल रजिस्टर्ड इन उत्तर प्रदेश फॉर सप्लाई ऑफ गुड्स 1 लाख रुपीज, टैक्सेबल एट रेट ऑफ 18%, ये टैक्सेबल एट रेट ऑफ 18%। मेजर्स मिस्टर मोतीलाल एग्रीज टू सप्लाई द गुड्स एक्स फैक्ट्री, यानी इसने अपनी रिस्क फैक्ट्री पे पास ऑन कर दी है। मिस्टर मोतीलाल सप्लाइड द गुड्स ऑन 3rd of November 2019 एंड इशूड अ टैक्स इनवॉइस, ने सारा काम कर दिया सही इन द नेम ऑफ छोटीलाल। छोटीलाल अरेंज हिज ओन ट्रांसपोर्ट व्हीकल फॉर ट्रांसपोर्टिंग गुड्स फ्रॉम दिल्ली टू नोएडा, ठीक है, छोटीलाल ने ये काम किया कि भाई हम ना ट्रांसपोर्टेशन कर लेंगे। हाउएवर ड्यूरिंग द ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स द व्हीकल ऑफ छोटीलाल वॉज स्टॉप्ड एंड चेक्ड बाय द प्रॉपर ऑफिसर, एंड प्रॉपर ऑफिसर फाउंड दैट देयर वॉज नो ईवे बिल अलॉन्ग विद टैक्स इनवॉइस, ना तो ईवे बिल कैरी कर रहे थे ना टैक्स इनवॉइस कैरी कर रहे थे। अब ओनर ऑफ द गुड्स डिसाइडेड टू पे पेनल्टी एंड गॉट द गुड्स रिलीज हिमसेल्फ, ओनर ने पेनल्टी दी। अब यहां पे क्या है, ओनर फॉरवर्ड कम्स फॉरवर्ड टू मेक पेमेंट ऑफ द टैक्स एंड पेनल्टी, तो अब उस केस के अंदर क्या होगा, वॉट इज द अमाउंट टू बी पेड फॉर रिलीज ऑफ गुड्स। तो जब यहां पे ओनर कम्स फॉरवर्ड फॉर पेमेंट ऑफ टैक्स एंड पेनल्टी, तो कितना लग जाएगा ऑन पेमेंट ऑफ द एप्लीकेबल टैक्स एंड पेनल्टी विल बी इक्वल टू व्हाट 100% ऑफ द टैक्स विच इज पेएबल ऑन रिस्पेक्ट ऑफ सच गुड्स। सो हियर द आंसर इज व्हाट, पेमेंट ऑफ द एप्लीकेबल टैक्स एंड पेनल्टी इक्वल टू 100% ऑफ टैक्स, दोनों ऊपर और नीचे वाले सेम आ रहे हैं, पर यहां किसके द्वारा पेएबल होगी, ये छोटी लाल के द्वारा पेएबल होगी, तो 18,000 तो टैक्स देना होगा और 18,000 रुपए ही क्या है पेनल्टी देनी होगी। इन केस द ओनर डज नॉट कम टू फॉरवर्ड देन उस केस के अंदर एप्लीकेबल टैक्स देना होगा और पेनल्टी देनी होगी इक्वल टू व्हाट 50% ऑफ द वैल्यू ऑफ द गुड्स। नेक्स्ट देखिए छठा क्वेश्चन, गप्पू सिंह कमेंस हिज बिजनेस इन February 2021, ही हैज एस्टेब्लिश द फॉलोइंग यूनिट्स, यूनिट ए इन SEZ, यूनिट बी इन नॉन SEZ इन द स्टेट ऑफ महाराष्ट्र, यूनिट सी दिल्ली में है, यूनिट डी और ई गोवा में है, ठीक है। गप्पू सिंह हैज अप्रोच्ड फॉर यू टू डिटरमाइन टू हेल्प हिम इन डिटरमाइनिंग द स्टेट्स एंड नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशन ही इज रिक्वायर्ड टू टेक अंडर GST, प्रिज्यूमिंग दैट ही इज मेकिंग टैक्सेबल सप्लाई फ्रॉम ईच स्टेट। तो देखो एक तो SEZ यूनिट है, रजिस्ट्रेशन पूछ रहे हैं कि कहां कहां कराना होगा, और नॉन SEZ यूनिट है, इनके लिए तो सेपरेट रजिस्ट्रेशन जरूरत है। यहां पे दिल्ली के अंदर सेपरेट कराना ही पड़ेगा, हर स्टेट में अलग अलग कराना है। गोवा के अंदर इसके बाद ऑप्शन है कि वो चाहे तो दोनों को अलग अलग रजिस्टर कराए यूनिटों को, या एक रजिस्ट्रेशन प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस का लेके दूसरी प्लेस को एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस डिक्लेयर कर सकता है। तो महाराष्ट्र में दो लेने होंगे, दिल्ली में एक लेना होगा, गोवा में इसके बाद ऑप्शनल रहेगा या एक ले या दो ले। नेक्स्ट देखिए, विच ऑफ द फॉलोइंग पर्सन आर नॉट लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन, नेक्स्ट इज विच ऑफ द फॉलोइंग पर्सन दे आर नॉट लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन। पहला है पर्सन एंगेज एक्सक्लूसिवली इन सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ नॉट टैक्स लायबल टू टैक्स अंडर द एक्ट, बोलो यस, एग्जेम्प्ट फ्रॉम ऑब्टेनिंग रजिस्ट्रेशन। पर्सन एंगेज एक्सक्लूसिवली इन सप्लाइंग गुड्स और सर्विसेज और बोथ
wholly exempt from tax, they are also exempt. Then persons who are only engaged in making supplies of taxable goods or service or both. The total tax of which is liable to be paid on reverse charge basis by recipient of the goods or service or both under 9(3) of the CGST Act. So, ye bhi exempt. Agar 100% tax hi reverse charge mein dena hota hai, to jo supplier hai usko registration nahi karana hota hai. Phir dekhiye, every person supplying OIDR services from place outside India to a person in India other than registered person. Agar OIDR service supplier नॉन टैक्सेबल ऑनलाइन रेसिपिएंट को सर्विसेज देता है, क्योंकि टैक्सेबल टेरिटरी में है, ये विदेश में है, तो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म के तहत OIDR सर्विस सप्लायर को GST पे करना होता है और उसको क्या कराना है, रजिस्ट्रेशन कराना है. तो यहाँ तो ये रॉन्ग है, इसको तो कराना पड़ेगा. बाकी पहले तीन केसेज में रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है. आंसर विल बी सी, फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड. देन देखिए क्वेश्चन नंबर 8. ABC Limited entered into an annual maintenance contract with PQR Limited for financial year 1920 for repairs of machinery fitted in factory of PQR Limited. तो ये AMC की सर्विस होती है, तो ये कंटिन्यूस सप्लाई ऑफ सर्विस की एम्बिट में आ रही है. The contract stipulating payment date on 7th of April. अब यहां ड्यू डेट ऑफ पेमेंट असर्टेनेबल है. पेमेंट वॉज मेड ऑन 25th of April. वॉट इज द ड्यू डेट ऑफ इश्योरेंस ऑफ इनवॉइस. तो जब ये कंटिन्यूस सप्लाई की एम्बिट में आ रहे हैं और ड्यू डेट ऑफ पेमेंट इज असर्टेनेबल, तो इनवॉइस मस्ट बी इशूड ऑन और बिफोर द ड्यू डेट. आंसर हो जाएगा इसका बी, इनवॉइस कब जारी हो जाए, ऑन और बिफोर द ड्यू डेट. फिर देखिए पूछ रहे हैं कि वॉट इज द करेक्ट मेथड ऑफ सर्विस ऑफ नोटिस, कि अपने को नोटिस किस मैनर में क्या है सर्व किया जाएगा. तो वैसे सेक्शन 169 के अंदर मैनर ऑफ सर्विस ऑफ नोटिस दे रखा है, उसमें देखिए बाय गिविंग इट टू एडल्ट मेंबर ऑफ द फैमिली रिजाइडिंग विद अ टैक्सेबल पर्सन, ये सही है. बाय मेकिंग इट अवेलेबल ऑन द कॉमन पोर्टल, ये भी सही है. बाय सेंडिंग अ कोरियर टू अ पर्सन रेगुलरली एम्प्लॉयड बाय हिम इन कनेक्शन विद बिजनेस, ये भी सही है. रजिस्टर्ड पोस्ट से भेज सकते हैं विद एक्नॉलेजमेंट डू, ये भी सही है. अफिक्सिंग अ कॉपी ऑफ द ऑन द नोटिस बोर्ड ऑफ द ऑफिस ऑफ द कंसर्न ऑफिस ऑफ कंसर्न ऑफिसर, ये भी ठीक है. तो ये पांचों ही मोड दे रखे हैं जिनके माध्यम से आप क्या है कोई नोटिस ऑर्डर समन एक्सेट्रा सर्व कर सकते हैं. नेक्स्ट देखिए, एन अपील टू हाई कोर्ट कैन बी फाइल्ड बाय अ पर्सन एग्रीड अगेंस्ट द ऑर्डर ऑफ स्टेट बेंच और एरिया बेंच ऑफ द एपीलेट ट्रिब्यूनल, ये सही है. पर्सन एग्रीड बाय स्टेट बेंच और एरिया बेंच वाले में जा सकते हैं. नेशनल बेंच प्लेस ऑफ सप्लाई के मैटर्स देखता है, रीजनल बेंच भी प्लेस ऑफ सप्लाई के मैटर्स देखता है, जिसकी डायरेक्ट अपील सुप्रीम कोर्ट में जाती है, हाई कोर्ट में नहीं जाएगी. यहाँ मैटर्स इन्वॉल्विंग सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ, और चौथा है ऑल ऑफ द अबव. करेक्ट ऑप्शन क्या रहेगा, पहला और तीसरा. आंसर है पहला और तीसरा, पहला फर्स्ट एंड थर्ड, आंसर विल बी बी. देन रीमा बेनर्जी रिटेल बिजनेसमैन सेलिंग मोबाइल फोन्स इन द स्टेट ऑफ वेस्ट बंगाल, ठीक है. शी हैज इफेक्टेड सप्लाईज इन द स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश एंड हरियाणा ऑल्सो, कस्टमर इन यूपी एंड हरियाणा. तो ये इंटर स्टेट सप्लाई कर रही है, ये क्या कर रही है, इंटर स्टेट सप्लाई कर रही है, और इसका टर्नओवर था 18 लाख का. अगर कोई इंटर स्टेट सप्लाई इफेक्ट कर रहा है तो उसके लिए क्या है, कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट है. उसके लिए क्या है, कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट है. द प्रॉपर ओइंग टू लो प्रॉफिट मार्जिन इन बिजनेस शी हैज डिसाइडेड टू शट डाउन द बिजनेस, डिसाइड कर दिया कि बिजनेस को शट डाउन कर दे. द प्रॉपर ऑफिसर हैज कलेक्टेड एविडेंसेज ऑफ इंटरस्टेट सेल ऑफ मोबाइल फोन्स इफेक्टेड बाय मेजर्स रेमा बेनर्जी ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर 31st March 2019. प्रॉपर ऑफिसर के पास एविडेंसेस थे, अब ये ही वॉन्ट्स टू मेक द असेसमेंट as she was liable for registration but yes, she has not registered. तो किस कौन सा असेसमेंट करेंगे वो, प्रॉपर ऑफिसर सेल्फ असेसमेंट नहीं, प्रोविजनल असेसमेंट भी नहीं, स्पेशल असेसमेंट भी नहीं.
सिर्फ असेसमेंट किसका होगा ऑफ अनरजिस्टर्ड पर्सन, जैसे क्या है असेस किया जाएगा। 12वां क्वेश्चन देखिए, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू विद रिस्पेक्ट टू अकाउंट्स एंड रिकॉर्ड्स। ऑल अकाउंट्स एंड रिकॉर्ड्स आर टू बी रिटेन फॉर अ पीरियड ऑफ 6 ईयर्स, ये ट्रू है। देन स्टॉक रिकॉर्ड्स आर टू बी मेंटेन्ड बाय ऑल रजिस्टर्ड डीलर्स एक्सेप्ट डीलर्स रजिस्टर्ड अंडर कंपोजिशन स्कीम। कंपोजिशन सप्लायर्स को स्टॉक और ITC के रिकॉर्ड नहीं मेंटेन करना है, ये भी ट्रू है। स्टॉक रिकॉर्ड इज टू बी मेंटेन्ड बाय ऑल रजिस्टर्ड डीलर्स इंक्लूडिंग कंपोजिशन डीलर्स, ये फॉल्स है। देन मंथली प्रोडक्शन रिकॉर्ड्स आर टू बी मेंटेन्ड बाय ऑल डीलर्स एक्सेप्ट डीलर्स हु हैव टेकन ऑप्शन फॉर कंपोजिशन। मंथली रिकॉर्ड्स आर टू बी मेंटेन्ड बाय ऑल डीलर्स एक्सेप्ट डीलर्स हु हैव टेकन ऑप्शन फॉर द कंपोजिशन, दिस इज ट्रू। मंथली प्रोडक्शन रिकॉर्ड्स आर टू बी मेंटेन्ड बाय ऑल डीलर्स, नहीं दिस इज मंथली रिकॉर्ड तो सबको मेंटेन करना है प्रोडक्शन के, तो ये फॉल्स होगा। कंपोजिशन सप्लायर ITC नहीं मेंटेन करना और स्टॉक रिकॉर्ड नहीं मेंटेन करना, तो ये ऑल डीलर्स इंक्लूडिंग कंपोजिशन डीलर ट्रू, इज दिस इज ट्रू। रिकॉर्ड आर टू मेंटेन्ड एट प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस, दिस इज ट्रू। सो द आंसर विल बी वॉट, ट्रू ट्रू फॉल्स ट्रू ट्रू। तो विच ऑफ द स्टेटमेंट्स आर करेक्ट, पहला दूसरा पांचवा और छठा करेक्ट है, आंसर विल बी ए। फिर देखिए, फ्रॉम द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन यू आर रिक्वायर्ड टू डिटरमाइन द वेदर ईवे बिल इज रिक्वायर्ड टू बी जनरेटेड। अब यहां ईवे बिल में एक तो गुड्स एक्स हैं जिनकी असेसेबल वैल्यू 30,000 है और GST इस पे बनता है 5% की रेट से, यानी 1500 रुपये GST इस पे बन रहा है, ठीक है। एक तो ये इंफॉर्मेशन आ गई आपके पास जो गुड्स एक्स के बारे में वैल्यू दे रखी है। दूसरा है गुड्स वाई जिसकी असेसेबल वैल्यू 20,000 है पर ये एग्जेम्प्ट है, तो आपको बताइए कि एग्जेम्प्ट सप्लाई को तो इंक्लूड करेंगे नहीं। कंसाइनमेंट वैल्यू 31,500 हो गई, अगर कंसाइनमेंट वैल्यू 31,500 है तो इस केस के अंदर ईवे बिल जनरेट करने की रिक्वायरमेंट एज सच नहीं है, तो देयर इज नो रिक्वायरमेंट एज अ कंसाइनमेंट वैल्यू इज 31,500। द आंसर विल बी बी इन दिस केस। देन XYZ लिमिटेड एज डिपॉजिटेड लाइबिलिटी फॉर द मंथ ऑफ जुलाई 19 1,50,000 ऑन 10 September 19, तो जुलाई की आपको 20 अगस्त तक जमा कराना था GST, जमा कराया है, ड्यू डेट भी दे रखी है 20 अगस्त, आपको जमा कब कराया है 10 सितंबर को कराया है, तो कितनी दिन की डिफॉल्ट्स हो गई, 11 दिन तो एक आ गए और 10 दिन एक आ गए, यानी 21 देश की डिफॉल्ट है। फाइनेंशियल ईयर 1920 लीप ईयर है 99, तो इंटरेस्ट लगेगा एट रेट ऑफ 18% 1,50,000 पे, 18% से 21 दिन का ये इंटरेस्ट का अमाउंट आ जाएगा, ये इंटरेस्ट का अमाउंट आपके वर्कआउट होके आ जाएगा। ये अमाउंट आता है आपका 1549, तो ये आंसर हो जाएगा इसका डी। फिर ये कह रहे हैं कि इन विच ऑफ द फॉलोइंग केसेस कंपाउंडिंग इज नॉट अलाउड अंडर 138। अ पर्सन हु हैज बीन अलाउड टू कंपाउंड वंस इन रिस्पेक्ट ऑफ द ऑफेंसेस स्पेसिफाइड इन क्लॉज A-F अंडर 132(1), एक बार कंपाउंडिंग होने के बाद दोबारा कंपाउंडिंग नहीं होगी। देन a person who has been allowed to compound once in respect of any offense other than those which have been covered in clause 1 in respect of supplies of valuing exceeding 1 crores, ye bhi iski compounding nahi hogi. Then a person who has been accused of committing an offense under this act which is also of an offense under any other law, iski bhi compounding nahi hoti hai, and all of the above. The answer will be all of the above, D is the correct answer here. Now, P Limited has a registered office under Companies Act in state of Maharashtra from where he ordinarily carries on the business of taxable goods. ठीक है, it is also a warehouse in state of Telangana for storing the goods. What are the place of business of P Limited under GST law? तो ये दोनों ही क्या माने जाएंगे, place of business माने जाएंगे, both A, एक तो जहां से वो
बिजनेस कैरी ऑन कर रहा है और जहां वो गुड्स को स्टोर कर रहा है. देन इन केस वेयर गुड्स आर सीज्ड एंड नो नोटिस देयर ऑफ इज गिवन इन रिस्पेक्ट देयर ऑफ विद इन सिक्स मंथ्स, बेसिकली इट इज सिक्स मंथ्स फ्रॉम द डेट ऑफ द सीजर, द गुड्स शैल बी रिटर्न टू द पर्सन फ्रॉम हूज पोजेशन द गुड्स वर सीज्ड. द आंसर हियर इज सिक्स मंथ्स. हाउएवर द टाइम फ्रेम ऑफ सिक्स मंथ्स कैन बी फर्दर एक्सटेंडेड बाय द प्रॉपर ऑफिसर फॉर सिक्स मंथ्स. देन नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट विद इश्यूएंस ऑफ टैक्स इनवॉइस. प्लेस ऑफ सप्लाई इज रिक्वायर्ड इन केस ऑफ इंटरस्टेट सप्लाई इज नॉट रिक्वायर्ड टू बी मेंशन्ड, इट इज रिक्वायर्ड टू बी मेंशन्ड. पावर ऑफ अटॉर्नी होल्डर कैन साइन द टैक्स इनवॉइस इन केस ऑफ टैक्स पेयर और इज ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव हैविंग हैज बीन ट्रेवलिंग अब्रॉड. एज सच देयर इज नो कंसेप्ट हियर. क्वांटिटी इज नॉट रिक्वायर्ड टू मेंशन्ड इन केस ऑफ गुड्स वेयर गुड्स आर सोल्ड एज ऑन वेयर बेसिस. बोलो दिस इज नॉट करेक्ट. Quantity is required to be mentioned there also. And description of goods is not required to be given in case of what mixed supply of goods. So all of the above statements are false. So answer will be none of the above is correct. Next is what? Sagar is a managing director of Telecom Solutions Limited is issued a summon to appear before Central Tax Officer to produce accounts of Telecom Solutions Limited and inquire in an inquiry conducted on the said company. Determine the amount of penalty, if any, that may be imposed if Sagar appears to be before the Central Tax Officers. So in case if a person has been issued summons and he fails to appear before the Central Tax Officer, then he will be required to pay a penalty up to ₹25,000 under the CGST law. The next question is, 25,000 is the answer here. Then next question is appeal where the tax or ITC involved or difference in tax or ITC involved or the amount of fine or penalty determined in any order appealed against does not exceed dash much amount which does not involve any question of law may with the approval of president and subject to such conditions as may prescribe on recommendation of counsel be heard by a single bench. The single member bench can decide any issue where the tax or the ITC involved or the difference in the tax or ITC involved or the amount of fine penalty determined by the order does not exceed ₹5 lakhs. The answer will be 5 lakhs in this particular case. So these were our multiple choice questions which we have discussed. So these questions are available on our portal. You can access that portal and attempt these questions. So this will be, these questions are very, very, say, necessary for revision point of view also. And detailed solutions are provided on the portal itself. So these were the 20 questions which we have asked for 25 marks in relation to the multiple choice questions. Our next discussion will be subjective questions.